लालू को मारने की उस आदमी की जो भी इंटेंशन रही हो, फिलहाल उसका रिजल्ट ये निकला है कि लालू जो हैं वो खत्म हो चुके हैं। कल से लालू ने कुछ भी नहीं खाया था, कुछ भी नहीं पिया था। कल रात भर ये अपना सिर इधर उधर पटकते रहे और अभी जब हम शेल्टर पर आए तो हमने सिरिंज से थोड़ा बहुत पानी पिलाने की इनको कोशिश करी, लेकिन पानी मुंह में जाते ही इन्होंने अपने प्राण त्याग दिए। ऐसा लग रहा था कि जैसे हमारे हाथ से पानी पीने के ही चक्कर में बस ये सुबेरे से इंतजार कर रहे थे कि हमारे पानी पिलाते ही इन्होंने अपने प्राण त्याग दिए। उस व्यक्ति की जो भी इंटेंशन रही हो फिलहाल, लेकिन उसका रिजल्ट ये है कि उसका खामियाजा लालू को अपनी जान देकर के चुकाना पड़ा। अब हम लालू को ले जाएंगे और पूरा सम्मान पूर्वक इनका अंतिम संस्कार करेंगे, ताकि इनको जीते जी जो चीज नहीं मिल पाई तो कम से कम मरणोपरांत तो इनको एक शांतिपूर्ण विदाई हम लोग दे सके, यही हम लोग की कोशिश रहेगी।